हाँ तो डालना स्टार्ट करते हैं। पानी उबलना शुरू हो गया। अदरक। तो ये असर दिखा देगा जल्दी। हम क्या बना रहे हैं? काढ़ा। गला खराब है मेरा बहुत ज़्यादा। गला खराब है, तो मैं बनाने लगी सी फिर तो कोल्ड क्या, है। हाँ कि वीडियो बना देते हैं। मैं अपने लिए बना रही हूँ। एक गिलास पानी पाया, ठीक है, नहीं चलना। गैस चलाओ और पानी उबाला जिस तरह आएगा उस तरह असी उदों ही ये क्या क्या है इसमें? अदरक, दालचीनी, अजवाइन, सौंफ, हल्दी, काली मिर्च, लौंग और इलायची। तुलसी भी पाते हैं बट मैं आज तुलसी नहीं पा रही क्योंकि आज संडे है। तुलसी नहीं पानी है, ठीक है, वो तोड़नी नहीं है। हाँ तो डालना स्टार्ट करते हैं। पानी उबलना शुरू हो गया। अदरक, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, सौंफ, अजवाइन और हल्दी ठीक है, पाता। ठीक है। और गुड़ पावांगे थोड़ा लास्ट च ਜਦੋਂ अच्छे तरीके ਨਾਲ ਉਬਾਲਾ ਆ ਜਾਏਗਾ। ठीक है। ठंड का मौसम चेंज हो रहा है ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਸਭ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਰਾਬ ਹੋਏਗੀ। ठंड लग गई है। हाँ ठंड लग गई है ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ बहुत आराम आएगा। बट फिर हवा च नहीं जाना पी के। और पानी मतलब काफ़ी देर तक ठंडा पानी भी ना कोई पिए, नॉर्मल पानी भी ना कोई पिए 1 घंटे तक। जैसे कितनी देर तक करना है इसे? 2 मिनट तक तो ਇਹਦਾ सब कुछ ਇਹਦਾ असर जाए ना। पानी हाँ थोड़ा अद्धा हो जाए पानी, थोड़ा जा आधा पानी हो जाए। 1 गिलास पानी से वो थोड़ा जा कट करना है। तो ये असर दिखा देगा जल्दी। ਇਹਦਾ ਸਾਰਾ असर ਇਹਦਾ आएगा। गुड़ पीस रहे हो? हाँ ये गुड़ गुड़ कुट लियागा ते ये भी होगा इसमें। पानी रिझ गया, काफ़ी हो गए 2-4 मिनट हो गए ने। ठीक है, ਹੁਣ गुड़ पा रही हूँ और गैस बंद कर देंगे। ठीक है। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਚ ਜਦੋਂ ਮੈਲਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਛਾਨ ਕੇ ਪੀ ਲਾਂਗੇ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੈਣਾ। हाँ गुड़ बिल्कुल मेल्ट हो गया। ठीक है, ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਛਾਨ ਕੇ ਇਹਨੂੰ गरम गरम ही सिप सिप करके आराम नाल पीना है। लास्ट च थोड़ा जा सेंधा नमक, ਉਹਦੇ ਨਾਲ गला हो ठीक हो जाएगा। ठीक है, सेंधा नमक थोड़ा जा पिंच पा लिया। ये बन गया काढ़ा। ठीक है, आराम नाल पीना देना।